all parents and my dear friends, welcome to Care Moms and Vlogs। मेरा नाम है सुमन। आप बहुत अच्छे होंगे। सर्दी जुखाम बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है, स्पेशली बेबीज़ के पहले साल में, क्योंकि बच्चे बहुत छोटे होते हैं और उनमें सर्दी जुखाम होना बहुत ही कॉमन होता है, क्योंकि उनको हमसे बंद बंद रहते हैं वो, और ऐसे और इन्वायरमेंट में ऑलमोस्ट हर कोई सर्दी जुकाम से जूझ रहा होता है, तो इन्फेक्शन कैच करना बहुत ही आसान हो जाता है। तो एज़ पेरेंट, एज़ मदर, हम ऐसा क्या कर सकते हैं कि बच्चे को, बेबी को थोड़ा रिलैक्स फील करा सकें, ऐसे टाइम में उनको थोड़ा आराम दे सकें। तो मैं आपको ये इस वीडियो में आपको मैं बताऊंगी, नहीं करके दिखाने वाली हूँ। तो चलिए आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। अगर आप मेरे इस चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ ये चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए, ताकि आपको ऐसे ऐसे इन्फॉर्मेशन मिलती रहे, और प्लीज़ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे कुछ बातें शेयर करना चाहती हूँ। मदरहुड या माँ बनना बहुत ही ब्यूटीफुल फेज होता है, बहुत ही वंडरफुल टाइम होता है। यह ऐसा टाइम होता है जो पहले कभी नहीं देखा, बट यह कभी कभी बहुत ही लोनली, बहुत ही टायरिंग और बहुत ही टफ हो जाता है। तो क्योंकि ऐसी कुछ परेशानियां आ जाती हैं जिसे हमने कभी देखा नहीं है, जो भी हम फिर भी वो हमारे को आ जाती हैं, वो हमारे सामने आ जाती हैं। तो हमें उससे कैसे उस प्रॉब्लम को सॉल्व किया जाए, उसको कैसे उसको सॉल्यूशन निकाला जाए, ये मैं आपको बताऊंगी। क्योंकि मेरा भी एक छोटा बच्चा है जो अभी अभी 1 साल कंप्लीट हुआ है। तो मैंने भी ये होम रेमेडीज अपने बच्चे पे, अपनी बेबीज पे अप्लाई किया है। इसलिए मैं आपसे शेयर करना चाहती हूँ कि मैंने छोटे बेबीज को मैंने क्या किया, कैसे किया कि उसको सर्दी जुकाम उसकी बहुत ही अच्छे से जा रही है और बहुत ही अच्छे से गई भी है। क्योंकि उसको भी सर्दी जुकाम कॉमन है, वो हो जाती है। तो मैंने भी कुछ होम रेमेडीज इस्तेमाल किया, घर पे बनाया, उसके ऊपर अप्लाई किया। तो इससे उसको बहुत ही आराम हुआ, उसने बहुत रिलैक्स हुआ, वो बहुत इंजॉय किया। तो मैं आपसे बताऊंगी कि आप कैसे आप होम रेमेडीज घर पे बना सकते हैं और कैसे आप उसको बच्चे पे अप्लाई कर सकते हैं। तो ये है, जो स्टार्ट करते हैं। तो ये है 2 रेमेडीज, होम रेमेडीज है। पहला है होममेड विक्स। विक्स जो है वो बाजार में बहुत ही आसानी से मिल जाती है। ऐसे आप जानते हैं कि आजकल तो बच्चों का विक्स भी मिल रहा है, जो हर एक मेडिकल शॉप में आपको मिल जाएगा। लेकिन जो इसकी जो स्ट्रॉन्ग स्मेल होती है, ये बच्चों को बहुत इरिटेट करती है। हालांकि डॉक्टर भी बोलते हैं कि बच्चों पे विक्स वेपोरब जो बाहर मिलती है वो अप्लाई बहुत ही कम करें, अगर हो सके तो बिल्कुल भी ना करें। तो हम ऐसा क्या करें कि सर्दी जुकाम में बेबीज को थोड़ा आराम मिल सके, वो अच्छे से सो सके। तो आइए मैं आपको बताती हूँ कि क्या करना है। ये है होममेड विक्स, जो घर पर ही बहुत ही आसानी से बन जाता है। ये बनाना बहुत ही सिंपल है। ये इसके बनाने के लिए बस सिर्फ 2 प्रोडक्ट चाहिए। फर्स्ट है घी। आप लोगों को तो पता है कि घी का कितना यूज होता है, और घी जो है वो हर एक घर में मिल जाती है आसानी से। और दूसरा है कैम्फर। कैम्फर मीन्स कपूर। कपूर जो है वो विक्स में भी, जो बाजार में मिलती है उसमें भी विक्स वो कॉमन है, उसमें भी वो डल जाती है। तो ये बहुत ही कॉमन है, तो हमने यहाँ पे भी उसको यूज किया है। तो आइए देखते हैं कैसे इसको बनाते हैं। इसे बनाने के लिए आप एक पैन में घी डालें, और घी थोड़ा सा गर्म हो जाए तो उसमें 6 या 7 आप कपूर डाल दें। और यहाँ पे मैंने भी 6 या 7 डाला है। और घी मेरा गर्म हो गया था। पूरा गर्म नहीं करना है, बहुत हल्का गर्म करना है। और गर्म हो जाए तो उसको हिलाते रहें ऐसे ही, जब तक कि कपूर पूरा गल ना जाए घी में। और फिर आप इसको ऐसे ही चम्मच से घुमाते रहें, और आप देखेंगे कि धीरे धीरे कपूर इसमें घुलना स्टार्ट हो जाएगा। तो थोड़ा सा ही टाइम लगता है, बट ये जल्दी से हो जाता है। तो इसको आप ऐसे ही करते रहें, फिर ये हो जाएगा।
और हल्का हल्का आपके घर में, पूरे घर में बहुत ही अच्छी वाली फ्रेगनेंस जाएगी विक्स वाली, तो बहुत अच्छा लगता है। और आप देख रहे हैं कि कैसे ये घी में ये घुल रहा है। तो जब तक ये घुल ना जाए, इसको आप गैस को बंद नहीं करना है। तो ये घर का बना हुआ घी है। तो आप कोई भी घी ले सकते हैं, घर का बना हुआ, ये बाहर का काऊ घी, कोई सा भी घी ले लीजिए और फिर इसको बनाइए। देखिए अभी हल्का हल्का इसमें से फ्रेगनेंस निकल रही है, आप देख सकते हैं। तो ये हो गया है। अब इसको ठंडा हो जाएगा, ठंडा हो जाएगा तब आप, ये बिल्कुल विक्स का टेक्सचर बन जाता है। और इसको आप छान सकते हैं, मैंने तो छाना था क्योंकि घर का बना घी है, थोड़ा ऐसा था। इसमें आप टाइट कंटेनर में इसको रख दें और इसको रखने, और थोड़ा जब ये इसको थोड़ा ढकना पड़ेगा अभी, तो इसको बहुत गर्म है ये, तो इसको ढक दीजिए। और ढक ढक देने के बाद से जब ये ठंडा हो जाए तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं बच्चे के ऊपर। तो ये काफ़ी हेल्पफुल होता है। तो देखा आपने, ये बहुत ही बनाना सिंपल है और सिर्फ 2 मिनट या 3 मिनट में ये बन जाती है। और जब इसको आप बनाओगे तो आप देखोगे कि आपके पूरे घर में ये विक्स की स्मेल आ रही है और ये बहुत ही अच्छी स्मेल होती है। और हाँ, ये बेबीज को लगा सकते हैं, बट आप भी अपने ऊपर अप्लाई कर सकते हैं। अगर घर में किसी को, बड़ों को जुकाम, सर्दी या कुछ भी अगर सर्दी हो रहा है या होने वाला है बच्चों में, तो अच्छे से आप इस्तेमाल कर सकते हैं, उनके ऊपर अप्लाई कर सकते हैं। और हाँ, ये जब ये ठंडा हो जाता है तो उसका टेक्सचर बिल्कुल ही विक्स जैसा हो जाता है, जो मिलती है बाजार में, सेम ऐसे ये हो जाएगा। और आप इसको आसानी से बच्चे के ऊपर अप्लाई कर सकते हैं। मैं आपको बताऊंगी आप कैसे अप्लाई करें बच्चों को, जो बच्चों को आराम मिले और उनका वो अच्छे से सो सके, उनकी जो नाक खुल जाए और उनको रिलैक्स फील हो सके। तो अगर आपका बेबी सोने जा रहा हो तो आप उसको ऐसे हल्का सा लेके गले में, पीठ में, पैर में आप लगा दें और फिर पैरों में लगा के उसको ढक दें अच्छे से, या फिर उसको सॉक्स पहना सकते हैं ताकि कोई भी हवा ना लग जाए, उसको गर्मी से उसको अच्छा फील हो। और अगर आप उसके नाक पे अप्लाई मत करें, क्योंकि बच्चे को थोड़ा इरिटेशन होती है नाक पे और फिर वो सो नहीं सकता। तो जहां बच्चा सोए उसके अगल बगल या आप कान के पीछे या उसको तकिए पे या कॉट पे, जहां बच्चे को सुला रहे हैं आप, वहां पे आप लगा दें। तो इससे बच्चे को बहुत ही आराम फील होगा और वो अच्छे से सो पाएगा, जिससे आप भी अच्छे से सो सकते हैं। आपको लगेगा कि हाँ, बच्चा मेरा अच्छे से सो रहा है, तो हम भी अच्छे से सो सकते हैं। तो ये इसका बहुत ही यूजफुल है, ये होममेड विक्स है, बहुत ही यूजफुल है। तो ये तो हो गई पहली रेमेडी। दूसरी रेमेडी मैं अगली वीडियो में आपको बताऊंगी। तो अगर आपके फ्रेंड सर्कल में या कोई रिश्तेदार हैं या जो पेरेंट्स बन चुके हैं या बनने वाले हैं, तो आप उनको ये वीडियो शेयर कीजिए ताकि उनको भी कोई प्रॉब्लम ना हो फ्यूचर में, और वो अपने बच्चे को या जो बच्चे हैं उनके, वो आराम से सर्दी जुकाम से रिलैक्स मिले उन लोगों को, और एज अ पेरेंट्स हम भी रिलैक्स हो जाएं कि हाँ, ये तो बहुत ही सिंपल है, कोई दिक्कत नहीं है। क्योंकि आपके पास एक होम रेमेडी है जो बहुत ही अच्छी है और इसको लगाने से बाद में बच्चों को कोई साइड इफेक्ट नहीं होता है। और हाँ, अगर बच्चा 1 महीने का है या 2 महीने का है तो उसको प्लीज नाक के पास मत लगाइए, उसको नाक के साइड में या जहाँ वो सो रहा है वहां लगा दीजिए, ताकि वो इरिटेट ना हो और बार बार उठे ना। तो ये फर्स्ट होम रेमेडी होगी। और दूसरी होम रेमेडी के लिए मिलती हूँ मैं अगले वीडियो में।